होप आप सब स्वस्थ हैं, अच्छे होंगे और जो भी जिस लक्ष्य के प्रति लगातार निरंतर मेहनत कर रहे हैं वो दिन दिन प्रतिदिन आप लोग बढ़ रहे होंगे और उसी भावनाएं, उसी चेष्टा, उसी चीज़ों को समझते हुए मैं आज आप लोगों को पॉलिटी, हमारा जो इंडियन पॉलिटी है उससे रिलेटेड कुछ चीज़ें मैं लेके आया हूँ। मैं आपको समझाने की और बताने की कोशिश करूँगा कि इंडियन पॉलिटी कैसे आया। सबसे पहले मैं हिस्टोरिकल प्रोस्पेक्टिव से स्टार्ट करूँगा कि कैसे स्टार्ट हुआ, कौन कौन से लोग थे जो इसमें इन्वॉल्व थे, फिर हमारा जो कुछ जो हमारा संविधान बना है, कॉन्स्टिट्यूशन बना है, वो कैसे बना है हमारा संविधान, है ना, क्या कब फर्स्ट टाइम आया, कब हमारी असेंबली की मीटिंग हुई, कब हमारा संविधान कंप्लीट हुआ, कब कितना टाइम लगा हमारा संविधान को बनने में, उसके बाद कुछ एक्ट्स आया है उस एक्ट्स के बारे में हम बात करेंगे, जो उस एक्ट के अंतर्गत क्या क्या काम हुआ, वो सारी चीजों को मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। तो हम कोशिश करेंगे इस वीडियो के जरिए जितना एज मच एज जितना हो सके हम सीख पाए, फिर मैं आगे चीजों को आपको बताऊंगा। हो सकता है इस वीडियो में पार्ट में तीन भाग ही एक टाइम में मैं रिकॉर्ड कर पाऊं, नेक्स्ट वाला जो भाग है उसको मैं इसी वीडियो में रिकॉर्ड करूंगा, लेकिन हो सकता है उसमें कुछ समय लगे। तो मैं बहुत शॉर्ट, मैं बहुत डिटेल्स में नहीं जाऊंगा, एक शॉर्ट वे में आप लोगों को बताना चाहूंगा सबसे पहले कि इंडियन पॉलिटी के बारे में हम लोग बात करेंगे। व्हाट इज इंडियन पॉलिटी, राइट? द फर्स्ट थिंग दैट हम लोग इसको समझेंगे फर्स्ट हिस्टोरिकल प्रोस्पेक्टिव से। वी विल अंडरस्टैंड दिस थिंग फर्स्ट फ्रॉम द हिस्टोरिकल प्रोस्पेक्टिव विद इन द इन वेस्ट आई एम टॉकिंग अबाउट द वेस्ट, है ना, इन वेस्ट पर्सन एरिस्टोटल इज द नोन एज ए पॉलिटिकल लीडर, political leader who gave the concept in the polity in the west, the name of the Aristotle was. In India Manu Smriti, hai na, Manu Smriti who talked about the polity in India and who gave the concept of the polity in India. And after that, after the Manu Smriti, the Kautilya who talked about the polity in our country. Now, what happened? How? Because you know, everybody we knows ki we have to run any country, then we should be there constitution. Why constitution is need for that? Because to regulating anything, because we have the constitution, we have the law, then we are the following the things in a proper manner. If we have no any constitution, no any law, maybe we are not following as per the policies and which is going to conflict after some time. So this is the reason we need the independence time the people thought about that, because we have to run this country, and after the independence, so we need the constitution to run this country. So they thought about the constitutions, and they, the first times, the first assembly, the first constitution assembly was held in 9 December 1949. Remember this date, everybody is talked about only two date all the times. The date is, the first date they talked about is that constitution in, we know everybody, is 26 January 1950. But no, before that there was the constitution assembly in 9 December 1946. We talked about the constitution assembly, right? First time we assembled and we discussed to run this country, we need a constitution, right? That the date is 9 December 1946. Remember this date. This date, please remember this date. Huh? 9 December 1946. The first time we talked about the constitution in our country was the M.N. Roy. In 1932, he talked about the constitution in our country. If you want to run this country, then we need a constitution, right? So the जो पहले व्यक्ति थे जिन्होंने बात किया constitution के बारे में वो M.N. Roy थे, उन्होंने 1932 में बात करी इसकी. Next, after the assembly, they discussed, they started working towards the constitution, right? उन्होंने काम करना शुरू किया.
और 26 नवंबर 1949 को ऑलमोस्ट वी हैव कंप्लीटेड आवर कॉन्स्टिट्यूशंस. देयर वाज द मल्टीपल थिंग्स व्हिच हैपेंड, विल रीड इन द डिटेल्स इन द वीक. यू कैन गाइस गो विद द लक्ष्मीकांत इन द पॉलिटी बुक्स, इट इज रिटन देयर एवरीथिंग इन टू मच डिटेल्स. So the first, the 26 November 1949, the constitution was completed, and the time took is 2 years, 11 months, 18 days to complete the constitution, right? How many times? 2 years, 11 months, and 18 days to complete our constitutions. Then in 26 January 1950, this is came in the force. Came in the force in the sense ki we have applied. This is the reason we on 26 January we make our Republic Day and our constitution is came in the force and everybody was following the same thing after that. ये सारी चीजें हमने तो ये हमें ये सारी ये कुछ dates हैं जो अक्सर exam में पूछे जाते हैं. तो तीन dates हमें याद रखना है. First Constitution Assembly 9 December 1946 को हुआ. कौन दिया था concept को समझ? तो M.N. Roy ने 1932 में first time दिया. नहीं, Constitution हमने कब complete किया? तो 26 November 1949 को, after 2 years, 11 months, 18 days, we have completed the our Constitution. And 26 January 1950, we have our constitution was in the force and we implemented in our country. This is about the things. Next, in the Indian polity, there was the British who were regulating in our country. So there was some regulating act which is applied in our country. The first regulatory act was 17. The first regulating act 1773. What was in this act? What was in the 1773 Amendment Act? Right? We understand these things. We'll try to understand what was in this the act, and after that we'll talk about the Pitt's India Act 1784. Pitt's India Act 1784. We'll talk about this one as well. So I hope the things which we have discussed so far, we have understood. And we have understand, and I think that if there is any doubt and after the classes, please call me. The number which you can call me is, there is the 8810320676. You can call on this number. 8810320676. On the same number you can call me if there is any doubt related to this, because I am discussing this synopsis things in this, because in a single page we wanted to discuss multiple things. So when you are making the notes, please take a horizontal page, and on this the same page you can mention everything. So while while doing the revision, you can do easily such things, right? So we'll talk about this. So in the act, we'll talk about the first regulating act 1773. Regulating act 1773. This act was the based on the British. This act was the based on the I think we are good so far. British Prime Minister Lord North. Remember this thing. This act was based on the British Prime Minister Lord North, because I have taken a pause only this reason, because I have written in a short form British Prime Minister Lord North. The first point in regulating act 1773 was the based on the British Prime Minister Lord North. First things. Second things. Government of East India Company put under the British parliamentary control. The second things which happened in the regulating act 1773, the government of East India Company put under the British parliamentary control. East India Company
किसके अंदर में आ गई, अंतर्गत में, ब्रिटिश इंडिया कंपनी के अंतर्गत में। ठीक, ईस्ट इंडिया कंपनी, ईस्ट इंडिया कंपनी जो है वो 16 के टाइम में इंडिया में आई थी सिंपली ट्रेड करने के लिए। क्या करने के लिए? ट्रेड करने के लिए, राइट। यहीं तक आगे पढ़ेंगे डिटेल्स में दिया हुआ चीजें। नेक्स्ट, व्हाट हैपेंड इन आफ्टर इन दिस एक्ट, द थर्ड थिंग्स हैपेंड इन दिस एक्ट इज गवर्नर ऑफ बंगाल वाज नॉमिनेटेड गवर्नर जनरल ऑफ ऑल प्रेसिडेंसी। देयर वाज द टाइम ऑफ द क्रिएटेड थ्री प्रेसिडेंसी, कलकत्ता, बॉम्बे एंड मद्रास। द फर्स्ट गवर्नर जनरल वाज वारेन हेस्टिंग्स, वाज द फर्स्ट गवर्नर जनरल। Who was the multiple time you have seen the question has been asked in the polity, who was the first governor general? So the first governor general was a Warren Hastings. Warren Hastings was the first governor general, right? So the same thing, governor of Bengal was nominated as a governor general of the three presidency, that is Calcutta, Bombay and Madras. Calcutta, Bombay and Madras, right? In the same thing, the fourth thing happened in this act, a Supreme Court established at Calcutta. A Supreme Court established at Calcutta. And the fifth thing happened, Governor General was empowered to make rules and regulation with consent of the Supreme Court, which has been established in Calcutta. So these are the things happened in the Regulating Act 1776. Ek quick revision karenge hum sari cheezon ka. This act was based on the British Prime Minister. This act was the based on the British Prime Minister Lord North. First thing हमने, second thing हमने East India Company को अपने under में British ने ले लिया है ना, British Parliamentary ने अपने control में ले लिया, ठीक है। जो Governor General of Bengal था, जो Governor of Bengal था वो नॉमिनेट हो गया गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल के लिए, और उसके अंतर्गत तीन प्रेसिडेंसी आ गई। कौन कौन सी प्रेसिडेंसी? दैट इज कलकत्ता, बॉम्बे एंड मद्रास। और फर्स्ट गवर्नर जनरल जो बना हुआ था, वारेन हेस्टिंग्स वाज द फर्स्ट गवर्नर जनरल ऑफ हु हैज बिकम इन थ्रू दिस एक्ट। एंड द फोर्थ थिंग हैपेंड, अ सुप्रीम कोर्ट वाज एस्टेब्लिश्ड एट कलकत्ता। एंड अनदर थिंग, गवर्नर जनरल वाज एम्पावर्ड टू मेक रूल्स एंड रेगुलेशन विद कंसेंट ऑफ द सुप्रीम कोर्ट। This happened with the Regulating Act 1773. Now, I'll go quick because we have to cover lots of things, because next things, the Pitt's India Act 1784. See, 1773, the Regulating Act, after that another act came in the force, that is Pitt's India Act 1784. See, after 11 years. After 11 years. What was in this act? A better discipline of administrator has been, because earlier we have the Regulating Act to control, to give a better administration for the discipline. We have under these things, we have enhanced the administrative things in under this act, right? The second thing, what happened under Pitt's India Act 1784? 6-member controller was set up, headed by British government. Political responsibility given to this member. So there are the 6-member controller was set up and headed by the British government, and political responsibility given to this member. जो ये 6 member थे, इनको क्या दे दी गई? Political responsibility, है ना? Next, trade and commerce related issue taken care by court of director of the company, है ना? By the court of the director of the company. ट्रेड और कॉमर्स की जो चीजें हैं वो टेकन केयर होने लगा किनके थ्रू? कोर्ट और डायरेक्टर ऑफ द कंपनी के थ्रू। नेक्स्ट, गवर्नर वाज इंपावर्ड टू डिसमिस द प्रोविंशियल फॉलिंग गवर्नमेंट। जो भी प्रोविंशियल फॉलिंग गवर्नमेंट थे वो तो गवर्नर को पावर मिल गया है ना इस एक्ट किसके अंतर्गत? तो ये ध्यान रखना है कि पीट्स इंडिया एक्ट 1784 के अंतर्गत गवर्नर को पावर मिल गया जो प्रोविंशियल फॉलिंग गवर्नमेंट था उनको डिसमिस करने का। यहां तक ठीक है? एनी क्वेरी? 8810320676, कॉल मी इमीडिएटली। इफ देयर इज एनीथिंग यू कैन जस्ट कॉल मी, यू कैन टॉक टू मी इफ एनी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन यू वांट इन दिस। नेक्स्ट, चार्टर एक्ट 1793, देन यू हैव अनदर एक्ट, चार्टर एक्ट 1793।
इन द चार्टर एक्ट 1793 द मेन प्रोविजंस ऑफ द प्रीवियस एक्ट वर कंसोलिडेटेड इन दिस एक्ट. जो प्रीवियस एक्ट था उसको कंसोलिडेटेड करने के लिए ये एक्ट को लाया गया है ना, चार्टर एक्ट 1793. और क्या हुआ नेक्स्ट में इसके? नेक्स्ट, प्रोवाइडेड द पेमेंट ऑफ द सैलरीज ऑफ द मेंबर ऑफ बोर्ड ऑफ ऑफ कंट्रोलर फ्रॉम इंडियन रेवेन्यू. तो प्रोवाइडेड द पेमेंट ऑफ सैलरी ऑफ द मेंबर ऑफ द बोर्ड ऑफ कंट्रोलर फ्रॉम इंडियन रेवेन्यू. इंडियन रेवेन्यू से उनका पेमेंट होना शुरू हो गया, सैलरी होना शुरू हो गया इस बिकॉज इस एक्ट, किस एक्ट के अंतर? चार्टर्ड एक्ट 1793 के अंतर्गत. हमने अभी इससे पहले दो पढ़ा, रेगुलेटिंग एक्ट 1773, then Pitt's India Act 1784, then Charter Act 1793, and court were given to power to interpret rules and regulation, है ना? Court को क्या दे दिया गया? Powers to interpret rules and regulation. ये इसके अंतर्गत भी किया गया सारी चीजें. Next, next act आया हमारा Charter Act 1830. कौन सा? Charter Act 1830. चार्टर एक्ट 1830 ईस्ट इंडिया कंपनी ट्रेड वॉज एंड. ईस्ट इंडिया कंपनी का जो ट्रेड है वो इसके अंतर्गत खत्म एंड हो गया है ना, चार्टर एक्ट 1833 के अंदर है ना. सेकेंड थिंग, क्रिश्चियन जो लोग थे उनको मिशनरी वर अलाउड टू स्प्रेड इन देयर रिलीजन इन इंडिया. तो इस एक्ट के अंतर्गत, चार्टर एक्ट 1813 के अंतर्गत जो है क्रिश्चियन मिशन था उसकी स्थापना होने लगी इंडिया में. उनको अलाउ कर दिया गया कि आप लोग क्या कर सकते हैं, एस्टेब्लिशमेंट ऑफ द क्रिश्चियन मिशनरी. नेक्स्ट आया, लोकल ऑटोनोमस बॉडीज वर एम्पावर्ड टू लेवी टैक्सेस. जो लोकल ऑटोनोमस बॉडीज थे उनपे क्या लगाना शुरू हो गया? टैक्सेस. किसके अंतर्गत? चार्टर एक्ट 1830 के अंतर्गत. ये सारी चीजें अभी तक आपको समझ में आ रही होगी. अब हम वीडियो का नेक्स्ट पार्ट देखेंगे. नेक्स्ट, यहां तक हम बिल्कुल सही हैं. नेक्स्ट हम देखेंगे, आप देखेंगे यहां पे आपको अच्छे से दिखाई दे रहा होगा शायद, थोड़ा सा मैं कैमरे को टिल्ट करूंगा. देन वी हैव चार्टर एक्ट 1833. ये जो देख रहे हैं आप 1833, चार्टर एक्ट 1833. चार्टर एक्ट 1833 क्या था? द गवर्नर जनरल एंड हिज काउंसिल गिवेन वास्ट पावर. इनको क्या मिल गया इसके अंतर्गत? बड़ा पावर, वास्ट पावर, चार्टर एक्ट 1833 के अंतर्गत, राइट. सेकेंड थिंग क्या हुआ? पावर रिगार्डिंग रेवेन्यू एंड सिंगल बजट फॉर द कंट्री वाज प्रिपेयर्ड बाय द गवर्नर जनरल. क्या हो गया? पावर रिगार्डिंग रेवेन्यू. क्या हो गया? पावर रिगार्डिंग रेवेन्यू, ठीक है, ये मिल गया उनको. किनको? गवर्नर जनरल को. एक सिंगल बजट है ना, जो कंट्री थी, जो कंट्री है उसके लिए वो वाज प्रिपेयर्ड बाय द गवर्नर जनरल. तो गवर्नर जनरल ने क्या किया? एक सिंगल बजट पे, एक सिंगल बजट जो है वो कंट्री के लिए प्रिपेयर किया. द फर्स्ट टाइम द गवर्नर जनरल गवर्नमेंट वॉज नोन एज द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया. ध्यान रखना इस पॉइंट को, बहुत दिमाग में रखिएगा. अक्सर पूछता है कि चार्टर्ड एक्ट 1833 इन विच एक्ट द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इज नोन एज द गवर्नर जनरल गवर्नमेंट, राइट है ना. तो ध्यान रखना है हमें कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंड हिज काउंसिल ऑफ इंडियन काउंसिल, फर्स्ट टाइम गवर्नर जनरल गवर्नमेंट वॉज नोन एज द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, राइट, एंड हिज काउंसिल एज ए इंडियन काउंसिल. इस एक्ट के अंदर, चार्टर्ड एक्ट 1833 के अंतर्गत कुछ चीजें हैं जो मैंने एक आध पॉइंट नहीं मेंशन किया है, बिकॉज वो आप जब पढ़ेंगे डिटेल्स में लक्ष्मीकांत, तो उसमें है दी हुई बहुत सारी चीजें हैं पढ़ने. नेक्स्ट एक्ट है हमारा चार्टर एक्ट 1853. चार्टर एक्ट 1853 क्या था? ये जो चार्टर एक्ट है, ये लास्ट चार्टर एक्ट इंप्लीमेंटेड चेंज इन इंडियन लेजिस्लेशन. दिस इज द लास्ट चार्टर एक्ट व्हिच हैज बीन इंप्लीमेंटेड इन द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन. और यहां तक चार्टर एक्ट की बात हुई. अ सेपरेट गवर्नमेंट ऑफ बंगाल वाज टू बी अपॉइंटेड, है ना. क्या हो गया? अ सेपरेट गवर्नर फॉर द बंगाल वाज टू बी अपॉइंटेड. किस एक्ट के अंतर्गत? चार्टर एक्ट 1853 के अंतर्गत अ सेपरेट गवर्नर ऑफ बंगाल वाज अपॉइंटेड.
to be appointed. Legislative and administrative functions and councils were separated and identified. है ना, क्या लेजिस्लेटिव और क्या एडमिनिस्ट्रेटिव, है ना, उस फंक्शन को क्या करने लगा, सेपरेटली आइडेंटिफाई होना शुरू किया गया इस एक्ट के अंतर्गत. है ना, कंपनी एम्प्लॉय वाज टू बी डन थ्रू कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स. है ना, कंपनी एम्प्लॉय को जो लेने शुरू कर दिया इन लोगों ने, इसका चार्टर 1853 के अंतर्गत कॉम्पिटिटिव एग्जाम के थ्रू कंपनी एम्प्लॉय को हायर करना शुरू किया. किस एक्ट के अंतर्गत? चार्टर एक्ट 1853 के अंतर्गत ये सारी चीजें की गई है. तो ये एक छोटा सा चीजें हैं. नेक्स्ट मैं नेक्स्ट वीडियो लेके आऊंगा, उसमें और भी चीजें. कल जैसे मैंने ग्रामर के बारे में डिस्कस किया था, और नेक्स्ट वीडियो मैं फिर लाऊंगा ग्रामर का, और अभी इंडियन पॉलिटी का, फिर मैं इंडियन पॉलिटी का इससे आगे लाऊंगा, फिर मैं ज्योग्राफी का लाऊंगा, फिर मैं हिस्ट्री का लाऊंगा. एक एक वीडियो करके मैं आप लोगों को कोशिश करूंगा कि जितना हो सकता है उतना सिखाने का. जय हिंद.